हेलो दोस्तों, आज जा रहे हैं हम चिड़ियाघर घूमने के लिए। आपको चिड़ियाघर की सैर कराते हैं, वीडियो में बने रहें। सभी को अस्सलाम वालेकुम और नमस्ते। ये देखो बस आ चुकी है, अब बस में हम जा रहे हैं। यहाँ पर हम ट्रैफिक में फंसे हुए हैं, ट्रैफिक से हम लोग निकल चुके हैं। अब पहुँच गए हम लोग चिड़ियाघर। ये देखो जानवर, ये कौन सा जानवर है कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो में बने रहें। और अभी आपको और एक जानवर दिखाते हैं। ये देखो दूसरा जानवर ये रहा, और वीडियो में बने रहो। ये हम प्रकाश भाई खड़े हुए देख रहे हैं। ये देखो और ये रहे जानवर यहाँ पर बैठे हैं। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब